भी डॉग लवर्स हैं, एनिमल राइट्स एक्टिविस्ट हैं, दिल्ली एनसीआर की जितनी भी जनता है, मैं सबको कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा। आप लोगों का ये स्ट्रगल काम आया। स्ट्रे डॉग्स के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने अपना जजमेंट मॉडिफाई कर दिया है। पहले जो कहा जा रहा था कि सारे स्ट्रे डॉग्स को शेल्टर होम्स में रखा जाएगा, अब वो डिसीजन मॉडिफाई कर दिया गया है। सिर्फ एग्रेसिव और रेबीज के सिम्टम शो करने वाले डॉग्स को शेल्टर होम में रखा जाएगा। बाकी जितने भी डॉग्स हैं उन्हें वैक्सीनेट करके उनको उनकी ओरिजिनल लोकेशन पे छोड़ दिया जाएगा। ये जो डिसीजन है ये एनिमल राइट्स और पब्लिक सेफ्टी दोनों को ध्यान में रखते हुए लिया गया है। मगर एक चीज़ का ध्यान अभी भी रखें, स्ट्रे डॉग्स को फीड करना अभी भी बैन है। स्पेसिफिक फीडिंग स्टेशंस बनाने होंगे। माया, स्टे सेफ एंड स्प्रेड द अवेयरनेस। जय हिंद।